सुन रे बेटा, इतनी छिंक क्यों आ रही है रे? ठंड लग गई क्या? रुक जा, टेंशन मत ले। बस बेटा, 1 चम्मच शहद, आधा चम्मच अदरक का रस और 1 चुटकी काली मिर्च। मेरी दादी का स्पेशल नुस्खा है रे बाबा। इसे तेरी छिंक शांत हो जाएगी रे। सुन लो रे बेटा, अगर दादी का नुस्खा पसंद आए ना रे, तो लाइक और शेयर जरूर करना रे।